ओम। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे हैं। आप सभी को नमस्ते। जय श्री राम, जय आर्यवर्त। मैं आपका भाई सोनू आर्य आप सभी का अपने YouTube चैनल आर्य सोनू गुज्जर में स्वागत करता हूँ। भाई अब सर्दी आने वाली है और प्रारंभिक सर्दियों में यह होता है कि सुबह शाम की हल्की ठंड होती है और दिन में गर्मी पड़ती है, जिस कारण हमारा स्वास्थ्य बिगड़ जाता है और हम खांसी और जुकाम से परेशान हो जाते हैं। इसलिए आज हम खांसी की आयुर्वेदिक औषधि लेकर आए हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए जिससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले पा सकें तथा लाइक और शेयर करना न भूलें। जिस आयुर्वेदिक औषधि का वर्णन है मैं आपको बताता हूँ। आप 1 ग्राम हल्दी की गांठ ले लीजिए, उसको मुंह में रखिए और तब तक चूसते रहिए जब तक वो समाप्त न हो जाए। यह प्रक्रिया आपको सुबह और शाम करनी है, लेकिन एक विशेष ध्यान रखना है कि इसके बाद में आपको कम से कम 1 से 1.5 घंटा ना तो पानी पीना है ना ही कुछ खाना है। इस प्रक्रिया को आप अपना कर लाभ उठा सकते हैं और यह बता सकते हैं कि आयुर्वेद में कितने रामबाण उपाय लिखे हुए हैं जो आपके लिए लाभकारी है। या आप ऐसा कर लीजिए कि हल्दी ले लीजिए पीसी हुई, उसको मुंह में डाल लीजिए 1 चम्मच और डालकर मुंह बंद कर लीजिए। आपको सटकनी नहीं है, वो आपकी लार के अनुसार ही आपके लार के द्वारा धीरे धीरे जाती रहेगी। यह गले की रामबाण अचूक औषधि है। किसी प्रकार का भी गले का रोग हो यह समाप्त करने में सक्षम है और खांसी को भी समाप्त करने में सक्षम है। इसलिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। या आप दूसरा खांसी के लिए प्रयोग कर सकते हैं। आप तुलसी के पत्ते ले लीजिए 15, उसमें काली मिर्च डाल दीजिए 9 और उनको दूध में उबाल सकते हैं या आप इसकी चाय भी बनाकर पी सकते हैं। यह भी रामबाण औषधि है खांसी की। या आप तीसरा उपाय यह है कि बांसे के पत्ते ले लीजिए 8 से 10 पत्ते, उसको आधा किलो पानी में उबालिए और तब आधा रह जाए जब उतार लीजिए। कहने का मतलब यह है आपको 500 ग्राम पानी में उबाल कर और जब वो 250 ग्राम पानी रह जाए तब उसको उतार लीजिए, ठंडा कर लीजिए और मिश्री मिला लीजिए। मिश्री मिलाकर खांसी वाले रोगी को पिला दीजिए तो वो रामबाण औषधि है। अचूक आश्चर्यजनक यह औषधि है आप खांसी के लिए। अगर आप इसका भी प्रयोग नहीं कर पाते हैं या आपके आसपास में यह आयुर्वेदिक औषधि नहीं प्राप्त हो पाती है तो चौथा उपाय यह है कि आप केले के सूखे पत्ते ले लीजिए, सूखे पत्तों को जला लीजिए, उसको जलाकर राख बनाइए और जब वो राख आपके पास में एकत्रित हो जाए तब उसको सुरक्षित किसी पात्र में रखिए और उसमें गर्मी है तो थोड़ा नमक डालकर और सर्दी है तो उसमें शहद डालकर आप खा सकते हैं। तो इससे भी किसी भी प्रकार की आप खांसी हो आपके लिए तो ये रामबाण औषधि है। हर प्रकार की खांसी का रामबाण उपाय है। 5वां उपाय यह है कि आप 11 तुलसी के पत्ते लीजिए, उनका भी आप गाढ़ा बनाकर पी सकते हैं। यह सूखी खांसी में लाभकारी है। 6वां उपाय यह है कि हरड़, बहेड़ा और आंवला, सौंठ, काली मिर्च और पीपर, इनकी मात्रा एक समान लेकर, जैसे आपने ली 100 ग्राम तो इन सब की मात्रा आपको 100 ही ग्राम रखनी है। इनको कूटिए, पीसिए और कपरचन कर एक साथ मिला लीजिए। इसमें से 3-3 ग्राम शहद के साथ चटाइए। सुबह शाम चाटने से यह खांसी का बिल्कुल रामबाण उपाय है। किसी भी प्रकार की खांसी से आपके लिए यह बिल्कुल रामबाण आश्चर्यजनक औषधि है। अगर यह आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए जिससे आपको हमारी वीडियो सबसे पहले पा सकें और वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद। ओम।